नेहरू जी, आप क्या कर रहे हो? आपके चाहने वाले आपको दिल से याद कर रहे हैं। किसी को आपसे बात करना है, इसलिए आपको कॉल कर रहे हैं। सो नेहरू जी, प्लीज पिक अप द कॉल। नेहरू जी, आप क्या कर रहे हो? आप कहाँ पर बिजी हो? किसी को अर्जेंट बात करना है, इसलिए आपको कॉल कर रहे हैं। सो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। हेलो नेहरू जी, प्लीज पिक अप द कॉल। नेहरू जी, आपका फ़ोन बज रहा है, कृपया करके अपनी फ़ोन उठाइए और बात कीजिए।